लोग डीजे शशि झारखंड का साउंड टेस्टिंग सुनने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग झंकार की टेस्टिंग करते हैं। हाई फ्रीक्वेंसी टेस्ट। अब थोड़ा मिड टेस्टिंग कर लेते हैं। मिड फ्रीक्वेंसी टेस्ट। तो अब दोस्तों आप लोग डीजे शशि का डेडली बेस सुनने वाले हैं। तो जिनके दिल कमजोर है वह कृपया करके बॉक्स के आगे से हट जाए। हम लोग बेस टेस्टिंग करेंगे। लो फ्रीक्वेंसी टेस्ट। कंप्लीट हो चुके हैं। तो अब आप लोगों को पता चलने वाला है कि डीजे शशि को डीजे शशि द डेडली बेस क्यों कहा जाता है। 1 2 3 तुम बुलाया और मैं ना हूं भोले। ऐसा कभी हुआ है क्या?